ये है फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। अबाउट 30% ऑफ पॉपुलेशन है जिनको ये हो सकता है, तो ये नॉर्मल है, डरिए नहीं। पता है कभी तीखी सेव पूरी पानी पूरी खा ली आपने और नाक और आंख में से पानी आना शुरू होता है? सेम सलाइवरी ग्लैंड, सेम ग्लैंड विच सिक्रीट्स फ्लूइड, वो नाक और आंख में सिक्रीट करेगा। सेम वे फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स, आंख को ब्राइट लाइट आएगी अचानक, यू विल स्टार्ट स्नीजिंग। सो डोंट वरी, दिस इज नॉर्मल। शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स हु आर अफेक्टेड बाय दिस फोटिक रिफ्लेक्स and follow me for similar such eye tips.